नाम सरिता बोहरा है। मैं दिल्ली से हूँ। अभी गुरुग्राम आई थी मैं। तो मुझे कुछ तो सर्वाइकल का प्रॉब्लम था। तो मुझे कहीं से आराम नहीं हो रहा था। न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाया था एक। उनकी मेडिसिन जब ख़त्म हो रही थी तो मुझे उसके बाद पेन स्टार्ट हो जा रहा था। उसके बाद मैंने गूगल पे सर्च किया फिज़ियोथेरेपी के लिए। मुझे कायरोप्रैक्टर टर्म पता ही नहीं था उसके पहले तक। तो जैसे ही मतलब मेरे नियर बाय में दिखाया तो डॉक्टर राहुल का आया था क्लिनिक, जिसकी रेटिंग्स भी अच्छी थी। तो मैंने सोचा कि एक बार विज़िट कर लिया जाए। और फिर उसके बाद उन्होंने मुझे कुछ तो 15 डेज़ का कोर्स रेकमेंड किया था, पर मैंने अभी 11 डेज़ का कोर्स ही लिया है और मुझे 70% तक आराम है। जो मुझे सिवियर पेन हो रहा था, बस एक मेडिसिन उन्होंने मुझे रेफ़र की थी और उससे मतलब मेरी मसल्स रिलैक्स हो गई थी और मेरा पेन 2 दिन में ही मतलब गायब हो गया था। और मैंने बीच में थेरेपी छोड़ भी दी थी, ये सोच के कि अभी तो कराने की ज़रूरत नहीं है, पर फिर मैं वापस आई यहाँ पे और मैंने बाकी की थेरेपी कंटिन्यू की और अभी मुझे अप्रॉक्स 70-75% तक आराम है। तो मैं डॉक्टर राहुल को थैंक यू बोलना चाहती हूँ कि उनके ट्रीटमेंट से मुझे बहुत रिलीफ है। करूँगी लोगों को कि वो यहाँ पे आए और अपना ट्रीटमेंट करवाएं अगर उन्हें जल्दी से जल्दी ठीक होना है।